अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है सैयद माज़ गिलानी और आज जो मैं आपके सामने वीडियो लेके आया हूँ, ये वीडियो एलसीडी के बारे में है कि कैसे आप अपने घर के अंदर एक ख़राब एलसीडी को खुद ठीक कर सकते हैं। अब ये आप ये सोच रहे होंगे कि ख़राब कैसे। तो ख़राब इस तरह है कि अक्सर औक़ात हमारी एलसीडी में ये प्रॉब्लम आ जाती है कि उनका साउंड बंद हो जाता है। हम रिमोट से भी साउंड कम ज़्यादा करते हैं फिर भी साउंड नहीं आता। उसके बाद स्पीकर वगैरह हिलाते हैं या कुछ भी करते हैं तो साउंड नहीं आता। स्पीकर वगैरह को निकाल कर अलग कोई नए भी लगा लेते हैं फिर भी हमारा साउंड नहीं आता। तो अक्सर औक़ात ये होता है कि उसका जो साउंड आईसी है हमारे एलसीडी के बोर्ड का, वो ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से हमारे एलसीडीओ में साउंड नहीं आता। तो इस साउंड आईसी को कैसे रिपेयर करते हैं, और अक्सर औक़ात ये साउंड आईसी मिलता भी नहीं है किसी भी मार्केट से, तो इसकी जगह हमें कार्ड चेंज करना पड़ता है, जिसकी वजह से हमारा काफ़ी ज़्यादा ख़र्चा आता है। तो इस ख़र्चे को बचाने के लिए आज मैं आपके सामने वीडियो लेके आया। इस वीडियो के अंदर मैं आपको साउंड आईसी को रिप्लेस करते हुए कई और एम्पलीफायर लगाना सिखाऊँगा कि कैसे आप अपने घर के अंदर खुद इस तरह का एम्पलीफायर लगाकर अपनी ख़राब एलसीडी को खुद रिपेयर कर सकते हैं। ये एलसीडी के जो फॉल्ट आते हैं ये अक्सर हर एलसीडी के हर इंच के एलसीडी में आ जाते हैं। 19 इंच, 32 इंच, 17 इंच, 15 इंच, 24 इंच, किसी भी इंच की एलसीडी हो उसमें अक्सर का ये वाला फॉल्ट आ जाता है। तो आज मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आपने अपने घर के अंदर इसको रिपेयर करना है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो लीजिए दोस्तों, ये है वो एलसीडी जिसकी साउंड का प्रॉब्लम है। तो अब मैं इसको रिपेयर करना सिखाऊंगा कि कैसे आप इसको रिपेयर कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम चला के चेक करेंगे, फिर हम इसको रिपेयर करेंगे। तो सबसे पहले हम इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं। तो ये इसका चार्जर है, इसके चार्जर को पहले मैं लगा लेता हूँ, फिर हम इसको ऑन करेंगे। तो अब मैं ऑन करने लगा हूँ इसको। पावर आ चुकी है इसके अंदर, तो मैं इसको ऑन करता हूँ। तो लीजिए आप देख सकते हैं पावर आ चुकी है। तो इसके बाद अब मैं इसके साथ यूएसबी लगाऊंगा, जिससे हम कोई चीज़ प्ले करके चेक करेंगे। तो यूएसबी मैंने लगा दी है। उसके बाद अब हम कोई चीज़ प्ले करते हैं इसके अंदर। तो लीजिए जी, मैंने यूएसबी की ऑप्शन इसकी खोल ली है। उसके बाद ऑडियो का मेरे पास एक म्यूज़िक है, वो चलाऊँगा मैं। तो आप देख सकते हैं ये वॉल्यूम जो है इसका 100 पे है, लेकिन फिर भी कोई साउंड नहीं है, कोई चीज़ नहीं है, बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रहा है इसके अंदर। तो अब हमने ये करना, मैं इसका वॉल्यूम और कम कर रहा हूँ, देखते हैं 70, 60, 50, 40। अब ये बढ़ रहा है, तो इसका मतलब कोई भी साउंड नहीं है, साउंड का इसके अंदर मसला है। तो अब हमने इसके हार्डवेयर को रिपेयर करना है। तो अब मैं आपको यही सिखाऊंगा कि कैसे रिपेयर करना है। तो अब हम इसको खोल लेते हैं। तो लीजिए दोस्तों, अब ये इसके काफ़ी सारे नट हैं, तो इनको हम खोल लेते हैं। ये जो टीवी है ये जेन्युइन सैमसंग का है, तो इसमें ये प्रॉब्लम आया है। आपके पास इसके अलावा कोई भी टीवी हो तो आप उसको भी इसी मेथड के ज़रिए रिपेयर कर सकते हैं, उसके ऑडियो को। तो अब सारे नट खोल लेते हैं, फिर हम इसकी बॉडी को खोल लेंगे। तो लीजिए जी, बात देख सकते हैं ये हमारी जो एलसीडी है मुकम्मल खुल चुकी है। आपने जो है दोस्तों बहुत एहतियात से इसको खोलना है, ज़्यादा ज़ोर जमाई नहीं करनी, वरना इसका पैनल ख़राब हो सकता है। उसके बाद जो अब इसका ऑडियो है वो रिपेयर करनी है। ऑडियो के लिए सबसे पहले हम इसके स्पीकर चेक करेंगे कि आया कहीं हमारे स्पीकर तो नहीं ख़राब। तो लीजिए अब हमने स्पीकर चेक करना है। स्पीकर के लिए मैं इसको बज़र पे रख लेता हूँ, उसके बाद मैं इसको एक एक चेक करूँगा। ये हमारा स्पीकर ठीक है, ये स्पीकर भी ठीक है। इसका मतलब हमारे स्पीकर जो हैं बिल्कुल ओके हैं। मसला जो है इसके बोर्ड में है। बोर्ड को रिपेयर करने के लिए अब हमने बोर्ड की सेटिंग करनी पड़ेगी। तो सबसे पहले जो है हम इसके बोर्ड को खोल लेते हैं, इसको अलहदा कर लेते हैं, फिर हम इसको रिपेयर करेंगे। इसके साथ जो भी चीज़ लगनी होगी वो लगाएंगे। सबसे पहले हम इसको खोल लेते हैं। तो लीजिए जी, बोर्ड हमने इसका खोल लिया है। उसके बाद हम इसको रिपेयर करेंगे। अपनी एलसीडी को जो है साइड पे कर देते हैं। तो लीजिए जी, बात दे सकते हैं ये है हमारा बोर्ड। सबसे पहले हमने इसके अंदर से जो ऑडियो की तारें निकालनी है। सबसे पहले हम इसकी चेक कर लेते हैं कि ऑडियो की तारें जा किस साइड पे रही हैं, कौन सा आईसी है जो ऑडियो को बना रहा है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, आप यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों, आपने प्रिंट के ऊपर देखना है। प्रिंट से जो है ये चारों की तारें इधर जा रही हैं। उसके बाद ये जो तारें हैं चारों की चारों वो होती हुई, वो यहाँ से होती हुई यहाँ पर आ रही हैं। उसके बाद ये जो प्रिंट है यहाँ से इसकी तारें होती हुई इस आईसी में जा रही हैं। तो अगर आईसी को गौर से देखा जाए तो दोस्तों आप देख सकते हैं आईसी जो है बर्न हुआ है, आईसी जो है जला हुआ है, जिसकी वजह से इसकी ऑडियो आ नहीं रही, ना ही ऑडियो चल रही है। तो इस ख़राब आईसी की जगह हमने एक अलहदा कोई और कंपोनेंट लगाना है, जिसके ज़रिए हमारी ऑडियो बहाल हो जाए। तो सबसे पहले जो है हम जो ये ख़राब आईसी इसको निकाल लेंगे। उसके बाद हम इसके ऊपर कोई कंपोनेंट लगाएंगे। तो सबसे पहले मैं जो है इसका आईसी ख़राब निकाल लेता हूँ।
तो लीजिए दोस्तों, बात देख सकते हैं आईसी हमने निकाल दिया। उसके बाद अब हम इसके साथ जो है पिन आउट जो है इसकी ऑडियो की, उधर ऑडियो का कोई और आईसी या कोई और एम्पलीफायर लगाकर चेक करेंगे और उसकी साउंड क्वालिटी फिर चेक करेंगे। सबसे पहले मैं इसके साथ जो है ऑडियो का जो है एम्पलीफायर वो लगा लेता हूँ। तो दोस्तों, इसके साथ एम्पलीफायर लगाने के लिए मैं PM8403 जो एम्पलीफायर बोर्ड है मिनी 5 वोल्ट का, तो इसको यूज़ करूँगा। इसके साथ पहले हम ऑडियो चेक करेंगे, अगर हमें ऑडियो पसंद आई तो हम इसको फिट कर लेंगे। सबसे पहले दोस्तों मैं इसके साथ एक अलहदा स्पीकर लगाऊंगा, उसके बाद जो इसको पावर है वो भी अलहदा दूंगा। सिर्फ ऑडियो और इसकी जो ग्राउंड है वो मैं बोर्ड से दूंगा, जिससे हम इसकी ऑडियो चेक करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसके साथ ऑडियो लगा लेता हूँ और स्पीकर लगा लेता हूँ। तो ये आ गया स्पीकर, मैं स्पीकर को इसके साथ अटैच कर लेता हूँ। तो लीजिए, स्पीकर की तारें जोड़ ली हैं। उसके बाद जो है ऑडियो की तार निकाल लेता हूँ और इसके जो पावर की है वो तारें मैंने इसके साथ लगा ली हैं। उसके बाद जो हमारे स्पीकर की जो ग्राउंड है, हमारे एम्पलीफायर की जो ग्राउंड है, मैं इसके ग्राउंड में लगा दूँगा कहीं भी। उसके बाद जो ऑडियो है वो निकाल दिया। उसके बाद पावर की तारें रह गई। तो बोर्ड को हम वापस लगाते हैं LCD में और LCD को ऑन करेंगे, उसके अंदर ऑडियो प्ले करेंगे। उसके बाद हम इसके बोर्ड के अंदर से इसकी जो जेन्युइन ऑडियो है वो निकालेंगे। तो उसके साथ मैं पहले जोड़ लेता हूँ। तो लीजिए जी, ऑडियो इसके अंदर चल रही है, USB काम कर रही है, आप फ्लैशिंग से चेक कर सकते हैं ऑडियो चलना। उसके बाद मैं अपने एम्पलीफायर को जो है पावर दूंगा 5 वोल्ट, जिसके ज़रिए हमारा जो एम्पलीफायर है ऑन हो जाएगा। उसके बाद ऑडियो हम टच करके अपने जो है एम्पलीफायर के अंदर ऑडियो लेकर आएंगे। तो लीजिए जी, आप देख सकते हैं ग्राम जो आ गई है हमारे स्पीकर के अंदर। तो मैं अपने बोर्ड के पास लगाऊंगा। इधर आप देख सकते हैं, जैसे ही मैंने इधर बोर्ड पे टच की है तो हमारी जो ऑडियो है वो आना शुरू हो गई। यानी कि हमें इधर कैपेसिटरों से हमें राइट और ये लेफ़्ट, हमें दोनों जो चैनल है वो मिल चुके हैं। मैं आपको थोड़ा नज़दीक से दिखाता हूँ। तो ये जो आप 2 कैपेसिटर देख रहे हैं इस आईसी के पास, ये इसकी पिन आउट है ऑडियो की। ये आ चुका है हमारा लेफ़्ट चैनल, ये आ चुका है हमारा राइट चैनल। तो यानी कि हमें दोनों चैनल मिल चुके हैं, राइट भी मिल चुका है और हमें लेफ़्ट भी मिल चुका है। तो इन दोनों चैनल के ऊपर हमने इसको फिट करना है। तो फिट करने के लिए मैं अपने जो है स्पीकर फिट करने के लिए जो इसका ये स्पीकर है जो हमने अलहदा लगाया था, इसको मैं निकाल देता हूँ। उसके बाद अब हमने जो है इसके जेन्युइन स्पीकर लगाने हैं। जेन्युइन स्पीकर लगाने के लिए मुझे इसका जो जेन्युइन ग्रिप है स्पीकर का ये निकालना होगा, या हम कटाई करके भी लगा सकते हैं। तो मैं अभी फ़िलहाल इसको काट कर ही फिट करूँगा। तो इसके लिए मैं सबसे पहले यहाँ पर इसको फिट कर दूँगा डबल टेप से। तो लीजिए जी, मैंने इसको यहाँ पर फिट कर दिया। उसके बाद इसको ग्रिप को काट दूँगा। इसको काटने के बाद मैं इसको डायरेक्ट अपने एम्पलीफायर के साथ सोल्डर कर दूँगा। तो लीजिए जी, अब हमने लगा दिया। उसके बाद जो राइट लेफ़्ट के कनेक्शन है वो भी मैं कर देता हूँ इधर से ही। तो लीजिए जी, राइट लेफ़्ट की भी तारें लगा दी है। उसके बाद दोस्तों इसकी पावर की तारें आ गई हैं। पावर की जो तारें हैं हम USB के साथ जो कनेक्ट कर लेंगे, जहाँ हमारी USB होती है, क्योंकि जहाँ से हमें USB को करंट मिलता है वहीं से ही हम इसको भी करंट देंगे। तो इसके जो पॉजिटिव नेगेटिव है मैं अपने USB के साथ जोड़ देता हूँ। वोल्टेज होते हैं वहाँ भी ये एम्पलीफायर सही काम कर सकता है। तो सबसे पहले जो है हम इसके USB वाले वोल्टेज के पास भी इसको, तो लीजिए जी, बात देख सकते हैं तमाम वायरिंग हो चुकी है। उसके बाद अब हम इसको टेस्ट करते हैं कि आया हमारा साउंड भी आता है कि नहीं। तो मैं इसको वापस लगा देता हूं। उसके बाद अब हम इसको टेस्ट करेंगे, लेकिन सबसे पहले जो है हम इसके जो नट बोल्ट हैं वो लगा देते हैं। तो लीजिए दोस्तों, अब हम अपनी LCD को ऑन करते हैं और उसके अंदर कोई साउंड प्ले करते हैं। दोबारा चेक करते हैं कि ऑडियो किस तरह आ रही है। तो लीजिए, LCD ऑन हो चुकी है। उसके बाद मैं मीडिया के बटन से इसको मीडिया पर ले जाऊंगा जहां हमने इसको USB चलानी है। तो उसके बाद मैं म्यूज़िक में जाऊंगा। ये म्यूज़िक पड़ा है। तो लीजिए, आप देख सकते हैं साउंड आ चुका है बेहतरीन तरीके से। हमारा जो सर्किट लगा हुआ था 5 वोल्ट का वो बेहतरीन काम कर रहा है और हमारी ऑडियो भी बेहतरीन आ रही है।
तो दोस्तों आप इस तरह अपनी किसी भी एलसीडी को, चाहे वो 32 इंच हो, 19 इंच हो, 18 इंच हो, उसको इस तरह ऑडियो अगर उसकी ख़राब हो जाए तो इस तरह आप इसको सर्किट लगाकर रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद है ये आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है इसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, ताकि आपको इस तरह की एक्साइटिंग वीडियो देखने को मिलती रहें। दोस्तों हमारी वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।